दोस्तों मेरा नाम है विकास, आप जानते ही हैं। लेकिन एक्चुअली आज मैं ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आया हूँ कि कुछ भाइयों को ये दिक्कत आ रही है कि उनका जो ब्लूटूथ स्पीकर है वो चालू तो हो जाता है, ठीक है, लेकिन उसके बाद में आवाज़ नहीं आती है। ऐसा हो सकता है कि किट किट करके, यानी थोड़ी बहुत, यानी कि कुछ फन ऐसी कुछ आवाज़ भी आ सकती है, लेकिन प्रॉपर आवाज़ ना आने का जो रीज़न होता है वो क्या होता है, देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये जो आईसी लगी होती है हमारी 8 लैक्स की, ठीक है, ये हमारी वॉल्यूम एम्पलीफिकेशन आईसी होती है, यानी कि ये साउंड को इंक्रीज करने के लिए होती है, ठीक है। तो मैं आपको वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि इस आईसी की जगह पे हम क्या दूसरी आईसी भी लगा सकते हैं, और अगर नहीं लगा सकते हैं तो फिर ये आईसी हमें कहाँ पर मिलेगी। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में, हम आपको यानी कि स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि इसका क्या काम होता है और इसे कैसे चेंज करना है और ये कहाँ पे मिलता है। सारी प्रॉब्लम यानी कि इसी वीडियो में बताने वाले हैं, ठीक है। वीडियो कोई लंबा नहीं है यार, वीडियो को देख लो, और वीडियो को देखने के बाद अच्छा लगे तो लाइक कर लेना, चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ओके। तो अब दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि हमारी जो 8 लाख की ये वाली आईसी लगी होती है, ये होती है सिर्फ और सिर्फ हमारे वॉल्यूम को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। देखिए मेन रोल वॉल्यूम का इसी के लिए होता है, ठीक है, यानी कि इसी के कारण हो पाता है। तो अब मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर हमारा स्पीकर प्रॉपर सही है, यानी कि जो लाउड स्पीकर होता है वो सही है, उसके वायर वगैरह सेट हैं, तो ये प्रॉब्लम होती है सिर्फ और सिर्फ इसी वाली आईसी की, जो कि मैं आपको डिस्प्ले पे दिखा देता हूँ। अब देखिए अगर आपको ये वाली आईसी मार्केट में नहीं मिल रही है, ठीक है, जिसका नंबर है HAA2018 ZOB032110, ठीक है। अगर ये वाली मार्केट में अवेलेबल नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे 8002, ठीक है, 8002 इस वाली आईसी का प्रयोग कर सकते हैं। दोनों सेम ही है, दोनों का काम भी एक है। आप स्पीकर में देख लेना, हो सकता है आपके में 8002 हो, ठीक है। ये आईसी आपको मार्केट में ओनली 20 रुपये में अवेलेबल होती है, ठीक है। तो कुछ नहीं है यार, इसे आप चेंज कर दीजिए, मैं गारंटी लेता हूँ 100% आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। साथ ही साथ आप लोगों को एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन और देने वाला हूँ कि कुछ लोगों की दिक्कत ये है कि वो अगर जो पावर कीपैड को प्रेस करते हैं तो उनका जो ब्लू लाइट है वो ग्लो करना स्टार्ट हो जाता है डायरेक्टली, लेकिन स्पीकर जो है वो ऑन नहीं होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में इसी का सॉल्यूशन देने वाला हूँ, तो यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, ठीक है, क्योंकि आपका भाई ऐसे ही इंटरेस्टेड वीडियो लाता रहता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।